अस्सलाम वालेकुम जी जनाब, ये आपका ऑर्डर है। आप चेक कर लेना। आपने 1020 ऑर्डर की है। 5 CO2 सिलेंडर है, एक आपका एयर पिस्टल है, CZ का SP01 शेडो, ये इस तरह का है। ये फिक्स स्लाइड में होता है, स्लाइड इसका मूव नहीं होता है। पॉलीमर बॉडी है। और इधर इसका CO2 सिलेंडर लगेगा। अब इसको चेक करते हैं। तो ये लग गया। अब इसमें चर्या डालते हैं और फायर करते हैं। ये फायर के लिए रेडी है। आप चेक कर ले इसका शूट। सही है, इस तरह का है। सारा चल गया। ये आइटम है।